હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ યુટ્યુબ ચેનલમાં આપનું હાર્દિક સ્વાગત કરીએ છીએ આજે આપણે શીખીશું ધોરણ સાત વિષય હિન્દી પાઠ પાંચ ધરતી કિશાન એના અભ્યાસ અને સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબની સમજ મેળવવાની છે તો ચાલો જોઈએ પાઠ પાંચના સ્વાધ્યાયના પ્રશ્નોના જવાબની પ્રશ્ન ક્રમ એક કાવ્ય કો ડી મોબાઈલ સાધનો કે વ્યક્તિગત ઓર સામૂહિક ગાન કરવાના અહીંયા જે કાવ્ય આપ્યું છે धरती की शान तू भारत की संतान तेरी मुठियों में बंद तूफान है रे मनुष्य तू बड़ा महान है तो आ, छे, व्यक्तिगत अथवा सामूहिक गान बाद प्रश्न बे निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए सवाल नंबर एक आप क्या क्या कर सकते हैं? तो जवाब मैं नदी में तैर सकता हूँ मैं कुएं से पानी निकाल सकता हूँ मैं साइकिल चला सकता हूँ मैं पतंग उड़ा सकता हूँ मैं क्रिकेट में अच्छी बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर सकता हूँ इस तरह मैं बहुत से काम कर सकता हूँ सवाल नंबर बे विविध क्षेत्रों में मनुष्य ने क्या क्या प्रगति की है देना जवाब रासायनिक खाद्य और ट्रैक्टर बनाकर मनुष्य ने कृषि क्षेत्र में अनाज का उत्पादन बढ़ाया है विद्युत शक्ति से चलने वाली मशीनों द्वारा उसने औद्योगिक क्षेत्र में कपड़ा प्लास्टिक रबर आदि से तरह तरह के उत्पादन किए हैं। भवन निर्माण के क्षेत्र में उसने अनोखी सफलता प्राप्त की है मोटर बस रेलगाड़ी दुपहे विमान आदि के निर्माण से यात्रा बहुत सुगम हो गई है टेलीफोन मोबाइल ईमेल आदि के द्वारा संचार व्यवस्था में क्रांतिकारी बदलाव आया है कंप्यूटर के आविष्कार ने हर एक क्षेत्र में अपनी उपयोगिता साबित कर दी है चिकित्सा क्षेत्र में तरह तरह की दवाइयाँ और इलाज के नए साधन खोजे गए हैं इस तरह विविध क्षेत्रों में मनुष्य ने अद्भुत प्रगति की है सवाल नंबर त्रैन अन्य जीवों से मनुष्य महान कैसे है तैनो जवाब मनुष्य के पास अन्य जीवों की अपेक्षा सोचने समझने की विशेष बुद्धि है इसी बुद्धि के द्वारा उसने अनोखे आविष्कार किए हैं। मनुष्य को वाणी का वरदान मिला है उसके पास भाषा की शक्ति है इसके बल पर उसने सभ्यता और संस्कृति का विकास किया है इस प्रकार मनुष्य अन्य जीवों की अपेक्षा महान है सवाल नंबर चार काव्य में उल्लिखित प्रकृति के तत्व बताइए और उनके समानार्थी शब्द दीजिए तो इन जवाब काव्य में उल्लिखित प्रकृति के तत्व और उनके समानार्थी शब्द पहलो धरती एटले भूमि अथवा पृथ्वी पर्वत एटले पहाड़ नदी एटले सरिता माटी એટલે મિટી અંબર એટલે આકાશ અગ્નિ એટલે આગ પવન એટલે હવા પ્રશ્ન 3 નિમનલખિત શબ્દો કા શુદ્ધ ઉચ્ચારણ કીજીએ ઓર શબ્દકોશ મેં સે uska અર્થ ઢુંંઢકર બતાઈએ હોષ્ઠ પુષ્ઠ ત તગડા અથવા હટ્ટા કટ્ટા संवाद એટલે વાતચીત शीघ्र એટલે જલ્દી જોહર એટલે पराक्रम યુદ્ધ મે શત્રુ કી વિજય નિશ્ચિત હો જانے પર રાજપૂત સ્ત્રીઓ કા અગ્નિ કુંડ મે જલ ભરના આજ્ઞાબી એટલે અપરિચિત વેદાંત એટલે ब्रह्म विद्या मुकद्दर એટલે ભાગ્ય સાર્ગિત એટલે શિષ્ય વૃતિ એટલે મનોદશા અથવા મન કા ઝુકાવ સ્પષ્ટ એટલે સાફ સાફ પ્રશ્ન ક્રમ 4 નિમન લિખિત કાવ્ય પંક્તિઓ કા ભાવાર્થ બતाइए पृथ्वी के लाल तेरा हिमगिरी सा भाल तेरी भुकुटी में तांडव का ताल है जवाब है पृथ्वी के पुत्र तेरे पास हिमालय जैसा उच्च दर्जे का दिमाग है तू अगर क्रोध में अपनी भू तिरसी कर दे तो उसका वही असर होगा जो शिव के तांडव की ताल में होता है सवाल नंबर बे गुरु सा मतिमान પવન સા તું ગતિમાન તેરી નો જવાબ હે મનુષ્ય તુજમે મહાન દેવગુરુ જૈસી બુદ્ધિમતા હૈ પવન ગતિશીલ હૈ તું આકાશ સે ભી ઊંચે પહોંચને શક્તિ રખતા હૈ હવે આપણે સ્વાત્યના પ્રશ્નોની સમજ મેળવશું પ્રશ્ન એક નિમ્ન પ્રશ્નો કે ઉત્તર લિખીએ सवाल नंबर एक मनुष्य क्या क्या कर सकता है तो एनो जवाब मनुष्य पहाड़ों को तोड़ सकता है वह नदियों के बहाव मोड़ सकता है वह मिट्टी से अमृत निकाल सकता है वह धरती और आकाश को एक कर सकता है इस प्रकार मनुष्य असंभव लगने वाले काम भी कर सकता है सवाल नंबर बी मनुष्य युग का आह्वान कैसे कर सकता है तो एनो जवाब मनुष्य की वाणी में बड़ी शक्ति है वाणी के बल पर वह लोगों को प्रभावित कर सकता है वह लोगों के विचार बदल सकता है इस प्रकार अपनी वाणी के प्रभाव से मनुष्य युग का आह्वान कर सकता है सवाल नंबर त्रण मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो क्या हो सकता है जवाब मनुष्य यदि हिम्मत से काम ले तो धरती पर पापों को बढ़ने से रोका जा सकता है दुनिया में बढ़ने वाली पशुता कम हो सकती है इस प्रकार मनुष्य यदि हिम्मत करे तो दुनिया को बदला जा सकता है प्रश्न क्रम बे उचित जोड़ मिलाइए पहलू मनुष्य की आत्मा में स्वयं भगवान है मनुष्य के नयनों में ज्वाल है मनुष्य की भुकुटी में का ताल है मनुष्य की वाणी में योग का आह्वान है मनुष्य छाती में महाकाल है प्रश्न क्रम त्रैन निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प के सामने सही कीजिए सवाल नंबर एक मनुष्य चाहे तो काल को થામ લે રોક લે યા જાન લે તો એનો સાચો જવાબ છે થામ લે મનુષ્ય ચાહે તો કાલ કો થામ લે સવાલ નંબર બે મનુષ્ય ચાહે તો ધરતી કો વિકલ્પો જોઈએ ફોડ દે યુગ કા આહવાન દે અંબર સે જોડ દે તેનો સાચો જવાબ છે અંબર સે જોડ દે मनुष्य चाहे तो धरती को अंबर से जोड़ दे सवाल नंबर त्रन मनुष्य चाहे तो माटी से तो विकल्पों मुख को भी मोड़ दे अमृत निचोड़ दे या दुनिया बदल दे। देना साचो जवाब अमृत निचोड़ दे मनुष्य चाहे तो माटी से अमृत निचोड़ दे प्रश्न क्रम दिए गए शब्दों के विरुद्धार्थी शब्द देखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए जैसे कि की धरती तो आकाश वाक्य पक्षी आकाश में उड़ रहे हैं अमृत तो विष शंकर जी ने विष पी लिया था वरदान तो अभिशाप दहेज प्रथा एक सामाजिक अभिशाप है ऊंचा तो नीचा शर्म से उसका सिर नीचा हो गया पाप तो पुण्य विद्या का दान बहुत बड़ा पुण्य है जीवन तो मृत्यु वीर पुरुष मृत्यु से नहीं डरते प्रश्न क्रम पांच नीचे दिए गए शब्दों को शब्दकोश के क्रम में रखकर उनका अर्थ शब्दकोश में से जानिए और लिखिए तूफान वरदान नयन अनशी क्षति आयना झंकार जवाब शब्द शब्दकोश के क्रम में और उनका अर्थ आयना इतले दर्पण क्षति एटले हानि પાયલ વીણા એટલે નેત્ર અથવા આખ વરદાન એટલે કૃપા શીસ એટલે મસ્તક અથવા માથા આ વિડીયો બદલ આપનો ખૂબ ખૂબ આભાર અને ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ ઓપન સ્ટડી પોઈન્ટ અત્યારે જ સબસ્ક્રાઇબ કરો